हेलो दोस्तों, आप देख सकते हैं ये एलमॉक्स 500 है। मार्केट में आपको एलमॉक्स 500 के नाम से अवेलेबल हो जाएगा। इसमें एमॉक्सिसिलिन सॉल्ट पाया जाता है। ये एंटीबायोटिक दवा है और ये इन्फेक्शन में मददगार है। कोई भी इन्फेक्शन हो उसमें आप देख सकते हैं इसको। जैसे कि अगर आपको खांसी जुकाम, एंटी एलर्जी में भी इसको दिया जा सकता है। अगर आपको चोट वगैरह लगी है उसमें भी दिया जा सकता है। गले में खराश है उसमें भी दिया जा सकता है। अगर बुखार है आपको उसमें भी दिया जा सकता है। इसको डॉक्टर अपने अपने अकॉर्डिंग देते हैं और मार्केट में इसका प्राइस है 123 रुपये। तो ज़्यादातर आपको कम रेट में भी कहीं कहीं मिल जाएगा। तो डॉक्टर के अकॉर्डिंग ही इस दवा का यूज़ करें। धन्यवाद।